दोस्तों बाज की नजर और उसकी झपट पे कोई नहीं बच पाया है, ऐसी आपने कहावत सुनी होगी। लेकिन कभी कभी ये पक्षी ऐसा करके दिखा देता है। ये पक्षी पानी के अंदर घुसकर अपनी शिकार को पकड़कर और पानी में पंख के भीगने के बाद एक बार झाड़ कर उड़ने को तैयार हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, बाज एक सबसे शक्तिशाली पक्षियों में से एक है जो 10,000 फीट की ऊंचाई पर बड़े आराम से उड़ता है। ये अपना शिकार हवा में ही पकड़ता है और हवा में ही खा लेता है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इस पक्षी के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताएं।